सभी भाइयों को राम राम। अगर किसी भाई का मोबाइल बिगड़ा हो, ख़राब हो, कोई भी हो दिक्कत हो, डिस्प्ले टूटा हो, चार्जिंग पिन ख़राब हो, हमारे यहाँ उचित रेट में रिपेयरिंग किया जाता है। और पावर आईसी का काम, सीपीयू का काम, कोई भी काम हो अच्छे रेट में, कम से कम बजट में यहाँ किया रिपेयर हो जाएगा आपका। आपको आना कहाँ है? पिड़ाड़ी पूर्वी, पोस्ट मल्लापुर, जिला संतकबीर नगर, वीके मोबाइल। आप आ सकते हैं। मुर्देमाली रोड पे है। कम से कम रेट में रिपेयर हो जाएगा आपका। हर जगह से सस्ता होगा यहाँ पे।